कलयुग के रहस्य को दर्शाने वाले इस 19 फीट के जीवित शिवलिंग के बारे में आज बात करेंगे। इसका हाफ पार्ट जमीन के नीचे और हाफ पार्ट जमीन के ऊपर है। और भी रहस्यमय बातें हैं जो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगी, तब तक हिस्ट्री जान लेते हैं। इस मंदिर का निर्माण चंद्रदेव ने कराया था चंदेला डायनेस्टी में, जो कि 9th और 10th सेंचुरी के बीच में हुआ था। और इस मंदिर का रहस्य ये है कि शिवलिंग के नीचे मरखंड मणि जनी हुई है, जो कि शिव जी की बहुत ही प्रिय थी। उन्होंने युधिष्ठिर को दी थी, युधिष्ठिर ने एक ऋषि को दी थी, ऋषि से राजा के पास आई, उन्होंने इसे जमीन में सुरक्षित रखने के लिए गाड़ दिया था। उसी के ऊपर शिवलिंग का निर्माण हो गया। और कहते हैं ये शिवलिंग जैसे जैसे ऊंचा होता है, कलयुग का अंत नज़दीक आ रहा है। ये शिवलिंग सबकी इच्छा पूरी करता है और कलयुग का अंत इसी से होगा।